ये देखो गाइस, झारखंड में हुई बारिश के बाद कुदरत का कहर और कुदरत की खूबसूरती दोनों साथ में देखने को मिल रही है। यहाँ पे नीचे देखो गाइस, खेतों में कैसे फसलें बर्बाद हो रही है। काट के लोग धान रखे हुए हैं, फसल रखी हुई है, वो सब पानी में सड़ रहे हैं। और ऊपर देखो कोहरे से कैसे मतलब ये पहाड़ ढका हुआ, कितना खूबसूरत लग रहा है देखने में, है ना। और नीचे ये देखो सारी फसलें खराब हो रही हैं।